हाय गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। सो कैसे हैं आप सब लोग? होप सो आप लोग सब अच्छे से होंगे, स्वस्थ होंगे, अपने घर में अच्छे से रह रहे होंगे। गाइस बहुत बारिश हो रही है, मौसम बहुत अच्छा हो रखा है यहाँ पे। सो गाइस मैं आज आपके साथ एक और चैलेंज शेयर करने वाली हूँ। जैसे कि टाइटल देख के आप समझ ही गए हो, इसमें मैं यूज़ करने वाली हूँ हिचकी चैलेंज, हिकअप चैलेंज, और मैं उसमें यूज़ करने वाली हूँ, पहचान ही गए होंगे आप लोग, ये है अदरक। तो गाइस आज मैं अदरक खाने वाली हूँ और साथ में खाने वाली हूँ उसके साथ ब्लैक पेपर। तो आप देखते हैं, ब्लैक पेपर है ये, इसमें ब्लैक पेपर। सो गाइस मैं आज इसको पूरा खाऊंगी आपके सामने, ताकि मेरा हिकअप चैलेंज हो सके पूरा कंप्लीट। और इससे पहले भी मैंने वीडियो बनाया था, जिससे मैंने डाला था हिचकी चैलेंज, जिससे मैंने मैगी खाई थी। गाइस बहुत स्पाइसी मैगी थी, पर मुझे हिचकी नहीं आई थी। पर अगर आप इंटरेस्टेड हैं, आप देखना चाहते हैं मेरा वीडियो, तो आप मेरे चैनल पर जाकर विजिट कर सकते हैं। मेरी लास्ट वीडियो यही थी। सो गाइस, और अगर चैनल पे नए हैं, एक बात बोलना चाहूँगी, तो गाइस लाइक शेयर सब्सक्राइब मत किए बिना मत जाइएगा, मत भूलिएगा, वो बहुत ज़रूरी है, ज़रूर कीजिएगा, ताकि मेरे आने वाली वीडियोज़ को आप लोग देख सकें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। होप सो आप लोगों को पसंद आए, और अगर आप चाहते हैं कि मैं और भी इसी तरह के चैलेंज करती हूँ, तो मुझे मेरे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, ताकि मैं और भी चैलेंजेस कर सकूँ। सो गाइस चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो। सो गाइस मैं खोल लेती हूँ डब्बा बॉक्स, बिकॉज वो भी खाना साथ में। सो गाइस ये बाबा बहुत तेज है। गाइस ये मैंने ले लिया ब्लैक पेपर। बहुत मिर्च है इसमें, रियली में बहुत ज़्यादा है। बहुत तीखा है तो अदरक ना, चाय में ही अच्छा लगता है अदरक तो, बाकी वैसे सलाद में तो खाना इम्पॉसिबल है, बहुत तीखा होता है। बाकी खांसी वासी में भी जो लोग खाते हैं, वो अक्सर उसमें शहद, हनी वनी डाल के खाते हैं। हाँ मम्मा, बहुत तेज है गाइस, बहुत तेज है। इसको खाने को मतलब जलन होने लगी पूरे गले में। ब्लैक पेपर तो और तेज लग रहा है। गाइस बहुत मिर्ची है, बहुत ज्यादा। मम्मा कैसे करूँ मैं इस चैलेंज को? मैं वेट कर रही हूँ गाइस, हिचकी आ जाए मुझे, मैं ब्लैक पेपर लगा के खा जाऊँ आपके सामने। इधर से शुरू किया मैंने खाना। बहुत ज्यादा है मिर्ची। बस बहुत ज्यादा मिर्ची है रियली। मुझे लग रहा है ऐसे मुझे आएगी हिचकी। मेरे लिए भी सरप्राइज है, आप लोगों के लिए भी सरप्राइज है, देखते हैं आती नहीं आती। आई एम वेटिंग। जलन हो गई गाइस मेरे को पूरे मुंह में, अदरक की जो मिर्ची होती है। हाँ गले में भी लग रहा है। काफी काफी ज्यादा लग रहा है।
गाइस मुझे लग रहा है, ऐसा लग रहा है, ऐसा फीलिंग आ रहा है कि मुझे आएगी आज हिचकी। फाइनली फाइनली हिचकी आ गई मुझे। एक्चुअली अदरक के साथ काली मिर्च की वजह से ज्यादा स्पाइसी हो गया था, इस वजह से शायद आई है। चलिए गाइस, फाइनली मुझे हिचकी आ गई। अब मैं थोड़ा पानी ले लेती हूँ, बहुत हैवी लग रहा है इधर से। थोड़ा पानी पी लेती हूँ, बहुत हैवी हैवी सा हो रहा है। चलिए गाइस, थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग। मिलते जल्दी नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय।